हेलो गाइस, राधे राधे, कृष्णा कृष्णा। जैसे मैंने बताया कि मैं आयुर्वेदा से जुड़ी हूँ, तो मैं आज जो हमारा शरीर का नेचर है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको पानी पीना और उसकी रेमेडीज़ बताऊँगी। तो हमारा जो शरीर है 3 से बना हुआ है, तो प्रकृति से बना हुआ है, जैसे वात, पित्त और कफ। तो इसका रोल हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा है। देखो, भगवान ने भी हमारे नेचर के अकॉर्डिंग यहाँ पर सब कुछ प्रोवाइड किया है, तो हमें हमारा शरीर उसी की तरह बना हुआ है, तो हमें भी उसी के अकॉर्डिंग हमें चलना चाहिए, ठीक है। तो चलिए मैं बताती हूँ जल्दी से, क्योंकि टाइम कम रहता है और लोगों को भी वीडियो छोटी अच्छी लगती है, तो बताती हूँ मैं। जो मॉर्निंग का पीरियड होता है वो आपका कफ का होता है, और दोपहर में जो होता है वो आपका पित्त का होता है, और रात को क्या होता है आपका वायु का, ठीक है। वायु मतलब वात। तो चलिए मैं बताती हूँ। सुबह क्या है, आपको गर्म पानी पीना है, जिनके कफ की नेचर होता है, क्योंकि ठंडा होता है। तो इसमें आपको क्या करना है, गौमूत्र भी मिला सकते हैं, ठीक है। ठीक है ना, पहले बोलते ना वाइन लो, ये सब उसमें डाल के देते थे लोग, कफ होता बच्चों को, लेकिन अगर गौमूत्र डालेंगे तो बहुत अच्छा है। और इसमें क्या करें, ज़्यादा आपको कफ है तो आप कुंजन क्रिया कीजिएगा, गर्म पानी पिए और उसे वॉमिट कर दीजिएगा। पित्त वाले लोगों को गर्मियों में ठंडा पानी पीना है और उसमें इलायची डाल के पीनी है, और सर्दियों में उनको गुनगुना पानी पीना है, हल्का गुनगुना, ज़्यादा ना, और उसमें आप इलायची के दाने डालकर पी सकते हो उबाल कर। अब वात लोगों का आता है, वात लोगों को ज़्यादा गर्म नहीं, मीडियम गुनगुना होना चाहिए, और उसमें आपको अजवाइन डालकर 2-4 दाने उबाल कर पीना चाहिए, तो इससे आपको रिलीफ मिलेगा। तो चलिए मैं बताती हूँ पानी पीने का सही तरीका क्या होता है। आपने सुना ही है कि कहा गया है कि बैठकर पियो। बैठकर इसलिए पीते हैं क्योंकि ना, जब हम पानी पीते हैं तो धीरे धीरे हमारे फूड पाइप से हमारे बॉडी के जितने भी अंदर ऑर्गन्स हैं वहाँ पर जाते हैं, इंस्टाइन में जाता है, और वहाँ पे ऑब्जर्व होता है। फिर वहाँ से जो गंदगी और टॉक्सिन होते हैं उनको लेकर वो किडनी में जाता है, और फिर वो बाहर आ जाता है, ठीक है, वेस्ट के रूप में। अगर हम जल्दी से पानी पिएंगे, क्योंकि वो क्या है, डायरेक्ट आकर सभी अंगों से फिर हमारा किडनी में आएगा और वो बाहर आ जाएगा। इससे क्या होगा, जो आपके टॉक्सिन है वो रिमूव नहीं होंगे शरीर से। तो इसलिए कहते हैं पानी को धीरे धीरे बैठ कर पीना चाहिए, ठीक है। तो आप समझ गए मेन कारण। अब एक रेमेडी है, इसमें क्या है कि रात को आपको थोड़ा गुनगुना पानी पीना चाहिए। इससे क्या होता है, जो सर्दियों में हमारा जो ब्लड जम जाता है, जिनको बीपी की प्रॉब्लम होती है, तो उससे क्या अटैक आने का डर रहता है। तो आप क्या करिएगा, रात को सोने से पहले थोड़ा गुनगुना पानी पीजिएगा, और आपको मैंने बताया था कि हृदय मुद्रा, ऐसी वाली हृदय मुद्रा बना के 10 मिनट और तब सोइए, तो आपको इससे बहुत अच्छा बेनिफिट मिलेगा। तो आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ आप अपनी लाइफ में इसको यूज़ करें। थैंक यू।